जो आउटडोर है ना अपने को 3 भी जो है डक्टेबलों के आउटडोर्स है, ब्लू स्टार कंपनी के। और ये जो 3 भी है 3 फेस से चलने वाला है। ये 11 TR का है, ये 8.5 है, वो 5.5 है। अब 3 फेस से चलने वाले जितने भी एसियाँ रहते हैं ना अपने को, उन लोगों की जो वायरिंग रहती है सेम रहती है अपने को, ज़्यादा डिफरेंट कुछ भी नहीं रहता। तो रिसेंटली जो है ब्लू स्टार डक्टेबल के ऊपर जो है एक वीडियो बना के रखा डिटेल में, पूरी इंडोर की वायरिंग, आउटडोर की वायरिंग, फिर डायग्राम के ऊपर भी उसकी वायरिंग बना के रखा मैं। अगर किसी को देखने का है इन लोगों की तीनों की वायरिंग, मैं तो जो इसमें 11 TR की करा समझो वायरिंग। 11 TR की देख लिया बोला तो 8.5 की भी आ जाती, 5.5 की भी आ जाती समझो। तो जाके वो वीडियो देख लो, उसका जो कमेंट सेक्शन में मैं उसका लिंक दे देता हूँ वीडियो का, फुल वायरिंग की वीडियो है। तो उसमें डायग्राम पे भी बात करा मैं और प्रैक्टिकल वायरिंग भी करा। तो वो वीडियो को जाके देखो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू।